होममेड कफ सिरप बनाने के लिए लेंगे तुलसी का पत्ता, अदरक का टुकड़ा और हनी। मैं मार्केट वाला हनी यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास होममेड हनी है तो आप वो भी ले सकते हैं। तुलसी के लीफ को पानी में आधे घंटे के लिए सोक करके रख दें ताकि इसमें जो भी धूल या मिट्टी हो वो ईजिली रिमूव हो जाए। मैंने अप्रोक्स 50 तुलसी का लीफ लिया है। इसके लिए मैं लूँगी 2 इंच अदरक का टुकड़ा। अदरक को भी अच्छे से धोकर वॉश कर लेंगे फ्रेंड। मिक्सर जार पर तुलसी के लीफ को ऐड करें। अब इसमें ऐड करेंगे अदरक का टुकड़ा को। अदरक का टुकड़ा 2 इंच छीलकर इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर ले ताकि ये ग्राइंड होने में इजी हो। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड ना करें फ्रेंड। मिक्सर जार का लीड लगाकर इसे 1 मिनट तक ग्राइंड करें। ग्राइंड करने के बाद ये बिल्कुल इस तरह लगेगा। अब इसे स्ट्रेनर की हेल्प से छान लीजिए। छानने के बाद हमारा होममेड कफ सिरप रेडी है। अब इसे आप एक क्लीन डिब्बे में स्टोर करके रख दीजिए। इसे आप मॉर्निंग में बनाइए और इवनिंग तक फिनिश कर दे फ्रेंड। इसे आप रूम टेम्परेचर पर रखें ताकि ये ख़राब ना हो। अब इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हनी ऐड करेंगे। अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं ये सिरप तो इसमें 3 to 4 स्पून हनी ऐड करें, और अगर ये बड़े के लिए बना रहे हो तो इसमें 2 स्पून हनी ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करके इसका लीड लगा के इसे रख दीजिए। अब बचा हुआ होममेड सिरप का जो पेस्ट था उसे फेंकेंगे नहीं फ्रेंड, उसका भी यूज़ करेंगे अपने घर के बड़े सदस्यों के लिए। इसमें मैं ऐड करूँगी 1/2 स्पून हनी। हनी ऐड करने के बाद इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बना लेंगे। ये गोलियाँ आप नॉर्मल डे पे भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा माउथ फ्रेशनर बनता है फ्रेंड। अगर आपके घर में जो डायबिटीज़ पेशेंट होता है वो आमतौर पे मार्केट वाला कफ सिरप नहीं ले सकते, तो उनके लिए ये सिरप बहुत यूज़फुल होगा फ्रेंड। तो ये सिरप आप छोटे बच्चों से लेकर बड़ों के लिए ईज़िली बना सकते हैं। इस सिरप को मैं पर्सनली यूज़ करती हूँ। ये सिरप मेरी मम्मी के द्वारा बताया गया सिरप है जो हमें बचपन में पिलाया करती थी, और आज मैं अपने 2 साल के बेटे के लिए ये सिरप बनाती हूँ। ये बहुत इफ़ेक्टिव है। आप इस सिरप को सुबह बनाइए और शाम तक इसे फिनिश कर दे फ्रेंड। अगर आपके बच्चे को सर्दी भी लगी है तो आप इसमें इस सिरप पर आप थोड़ा सा जायफल को घिसकर ऐड कर सकते हैं। जायफल भी सर्दी के लिए बहुत इफ़ेक्टिव होता है। अगर आपको मेरा ये होममेड कफ सिरप का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, और मेरे वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।